पहुंच के क्रेजी क्रेजी सीन दिखने वाले मिलने वाले हैं सबको। ओ फक वे कहाँ से गिरेंगे देखा साउंड साउंड बेस कहाँ से चेक करो गाइस। गाली नहीं दे सकता गाली। ओ शिट क्या आया शिट गाइस सुपर बाइक चेक करो कहाँ से टनल चेक करो साउंड लेवल चेक करो। सो गाइस वेलकम बैक टू माय न्यू ब्लॉग। तो गाइस कैसे हो आप लोग? आई होप सब बढ़िया होंगे। तो गाइस अभी हम लोग निकले गए लोनावली के लिए निकले हैं। तो गाइस अभी बज रहे सुबह के साथ। तो सबको गुड मॉर्निंग गाइस। तो अभी चलते हैं आगे। अपन आगे तक तो पहुँच गए, घर पे ही शूट करने वाले थे बट बोलूँ सब लोग सोए ले, इसके लिए अपन बाहर आ गए शूट करने को। तो यहाँ पर चेक करो अपनी बीच, यहाँ पर चेक करो बैग भी लेकर अपन निकले भाई। अभी तो बज रहे 7, कम से कम 8 बजे तक अपन पहुँच जाएंगे। कम से कम 8 बजे तक अपन पहुंच जाएंगे। तो गाइस निकलते हैं, लेट्स गो। सनसेट चेक करो गाइस, सनसेट चेक करो सुबह का कैसा हुआ है। तो अभी अपने को जल्दी जाना पड़ेगा, बहुत टाइम हो गया हम लोग 109। हम लोग ब्रिज क्रॉस करने का है ये। आगे देखो डंपर लोग ने पूरा मॉल मचा दिया है। इतना डंपर चलाना तो ये हिलता है गाइस, कभी भी टूट है। यहाँ से सनसेट चेक करो कैसा लग रहा है। पहुँचना तो चाहिए गाइस, अपन वहाँ पहुँच के क्रेजी क्रेजी सीन दिखने वाले मिलने वाले हैं सबको। क्रेजी क्रेजी सीन देखने मिलने वाले गाइस। मैं भी ऐसे ही जा रहा था, तो बोलो साथ में वीडियो भी बना था, क्यों ना। तो मिलते हैं सारा सीधा आगे आपको। तो गाइस फाइनली अपन लोनावला पहुंच गए ले। अभी तक कुछ 10-15 मिनट रहेंगे, 10 से 15 किलोमीटर रहेंगे सॉरी। तो गाइस पीछे ऐसा सीन हुआ था, मैंने आदमी को पूछा यार रास्ता, तो भोसड़े वाले काका ने बोला कि वो साइड से जाना है। तो अपन डबल उधर ही पहुंचे थे जिधर से आए थे उसकी माँ। तो गाइस जो अभी शायद से पहुँचेंगे 10 किलोमीटर है यहाँ से। यार नहीं पता तो मत बताओ ना तुम्हारे माँ का। उतना मेरे को वापस से फिर के आना पड़ा। मुझे जिधर बोली जगह बोलो पहचान नहीं लग रही है बेंच। पहले आए थे जब अपन इधर तक, इससे आगे पहुंचे थे। बट आपको पता है सीन हो गया था गाइस, बंद गिरी थी गाड़ी। अभी भी नॉन स्टॉप ही चल रही है, बंद नहीं गिरना चाहिए। तो बताओ बंद नहीं गिरना चाहिए। टाइम तो हो गया बहुत गाइस, पर देखेंगे अभी चल के क्या मिलता है कि नहीं कंटेंट यहाँ। स्पीड ब्रेकर है, कंपनी चेक करो कितनी बड़ी है। ऐसे गैस की है शायद से। मैप पे देख के गए परवड़ेगा, वन किसको पूछने का नहीं भेज। जब बस अटक गई है शायद से। ओ क्या वहाँ लगी, सुबह आना ही मजा है यार। रात का के बाद ज़्यादा टाइम 8-9 के बाद जाती है पब्लिक बेचारे। पुलिस ये घाट खत्म होगी ना, नीचे से क्या व्यू लग रहा है देखो, चढ़ा क्या है ऊपर।
गाइस फाइनली पहुंच गए ले अपन ऊपर। एक नंबर लग रहा है यार। फर्स्ट टाइम एक्सपीरियंस, कभी किधर गया भी नहीं, फर्स्ट टाइम इधर आएगा इसलिए। और आपको पब्लिक चेक करो, ये सीन चेक करो, व्यू चेक करो, क्या लग रहा है लोनावाला का। एक नंबर का है। चेक करो जीटी भाई, ये लोकेशन है वो लोनावाला की। उससे आगे किधर जाना? बैनेली बैनेली भी एक नंबर लगती है। मौसम तो ऐसा लग रहा है दिल गार्डन गार्डन हो रहा है बहुत। अभी मैं गाली नहीं दे सकता। नहीं गाली नहीं दे। फैमिली देखती है, वरना मैं ऐसे ऐसे गाली दूं, ऐसे ऐसे गाली दूं ना, जिंदगी भर याद रखें ये बात। चेक करो, सब लोग जा रहे ले देता पूरे। कावासाकी चेक करो गाइस, कावासाकी जाएंगे। साउंड बेस कावासाकी चेक करो गाइस। खलास पीछे लगते हैं गाइस। साउंड चेक करो कावासाकी का। ओ घूम वहाँ के। ओ शिट, चेक करो गाइस, कावासाकी चेक करो। गाइस जाएंगे इनके साथ में। चलो क्या साउंड है वे। ओ फक वे, जो मेरी वहाँ रुकना चाहिए यार। सुपर बाइक चेक करो, कावासाकी लाइन से जा रहे हैं फुल पीछे से। साउंड यार दिल को छू गया। चेक करो, यहाँ पर जाके देखेंगे क्या सीन है। गाइस इन लोग के साथ में ही घूमते। ओह शिट, टेकिंग। साउंड आ रहा है। अरे बे सोच गए आगे। ओह शिट,
चेक करो साउंड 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 आयो ग्रुप में कुठे जाते रोड रोड कुठे जाते घूमना पड़ेगा पीछे रोड किधर जाता है बम्बई जाता है ना हाँ मुंबईला जाते ना ये रोड रोड मुंबईला जाते ना हाँ इतने वाटतं खाली मी फर्स्ट टाइम आले हाँ उनके पीछे आ गया वो उधर गया तुम किधर जा रहे हो उरन साइड जा रहे उरन जा रहे इधर पूरा ब्रिज हिल रहा है गाइस एक भाई मिला था उसको पूछे गाइस और एक टनल चेक करो आरएस को साउंड नहीं बंद चेक करो लोकेशन मार के देखना पड़ेगा यार बोलते साइड में आ गया है शायद ही कुठली गाडी आहे